नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इनकेडी कंप्यूटर जोन में। दोस्तों, बीएसएससी द्वारा एक नोटिस जारी किया गया है जिसमें कि टोटल जो है टाइपिंग से संबंधित है। ये आप देख पा रहे होंगे, पत्रांक संख्या यहाँ पे मेंशन किया हुआ है और राइट साइड में आप देख पा रहे होंगे डेट भी मेंशन कर दिया गया है। 8 जुलाई 2021 को जो है नोटिस जारी किया गया है। तो इसी के बारे में जो डिटेल में जानते हैं कि कब से कब तक जो है टाइपिंग चलेगी और जो है किन किन कैंडिडेट का रोल नंबर इसमें मेंशन किया हुआ है, टाइपिंग में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाना है, ये सारी बातें जो इसमें मेंशन किया गया है। तो आप जो है इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे जा कर के वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को। तो देखिए यहाँ पे विज्ञापन में मेंशन किया गया है कि प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा के उपरांत कोटिवार न्यूनतम अर्हतांक के आधार पर योग्य पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि आयोग द्वारा टंकन जांच परीक्षा दिनांक 13 जुलाई 2021 से लेकर के 17 जुलाई 2021 तक आयोजित की जाएगी। टंकन जांच परीक्षा से संबंधित विस्तृत कार्यक्रम आयोग की वेबसाइट पर अवेलेबल रहेगा। दोस्तों, मैं बता दूं आप लोग को, ये जो टाइपिंग टेस्ट होगा ये 13 जुलाई 2021 से लेकर के जो है 17 जुलाई 2021 तक टाइपिंग टेस्ट चलेगी। उसके बाद यहाँ पे मेंशन जो किया गया है, अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अपने साथ मुख्य परीक्षा हेतु निर्गत प्रवेश पत्र एवं एक फोटो युक्त पहचान पत्र, आधार कार्ड, पैन कार्ड, वोटर आईडी कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस आदि मूल में ओरिजिनल लेकर निर्धारित तिथि, समय एवं स्थान पर टंकन जांच परीक्षा हेतु उपस्थित होना सुनिश्चित करेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो कैंडिडेट जिनका इस पीडीएफ में आप देख पा रहे होंगे कि नीचे जो है रोल नंबर मेंशन किया हुआ है। तो जो कैंडिडेट जो है टाइपिंग टेस्ट के लिए जाएंगे वो जो है जो मेंस में जो है एडमिट कार्ड आने के ले गए थे, वो एडमिट कार्ड के साथ साथ जो है एक फ़ोटो युक्त पहचान पत्र भी साथ ले जाएंगे। यहाँ पे जो मेंशन किया गया उनमें से कोई एक होना चाहिए। इसके अलावा जो है मैं बता दूं आप लोगों को कि ये जो है यहाँ मेंशन देखेंगे, सबसे नीचे जो मेंशन किया गया है कि अभ्यर्थियों को परीक्षा हेतु निर्धारित समय से 1.5 घंटा पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंचना अनिवार्य है। मतलब कि जो आपका टाइमिंग दिया गया है परीक्षा का, उससे 1.5 घंटा पहले आपको पहुंचना अनिवार्य है। अब आप सोचेंगे टाइमिंग कहाँ पे मेंशन किया गया है, तो पीडीएफ में सारा डिटेल दिया गया है। सिर्फ इस वीडियो के साथ आप बने रहें और अगर इस चैनल पे आप पहली बार विजिट करें तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे या बेल आइकॉन को प्रेस करेंगे ताकि हमारे द्वारा जितने वीडियो अपलोड किया जा सके आप लोग को तुरंत ही इसका नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे मेंशन किया गया है कि परीक्षा प्रारंभ होने के आधा घंटा पूर्व परीक्षा केंद्र का गेट बंद कर दिया जाएगा एवं इसके बाद किसी भी परिस्थिति में अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। देखिए दोस्तों, मैं बता दूं आप लोगों को कि परीक्षा प्रारंभ होने के पूर्व जो है आधा घंटा के पहले जो है यानी कि गेट बंद कर दिया जाएगा। तो आप जो है जहाँ पे मेंशन किया गया ऑलरेडी कि 1.5 घंटा पहले परीक्षा केंद्र पे पहुँच जाए, क्योंकि उनके बहुत सारे ऐसे जाँच करने की प्रक्रिया होता है जो चेक करेंगे, उसके अनुसार से वो जो है फिर टाइपिंग टेस्ट के लिए आपको भेजेंगे। चलिए आगे देखते हैं कि किस प्रकार जो है आप चेकआउट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यानी कि सीरियल वाइज जो है रोल नंबर दिया गया है, डेट दिया गया है, इसके बाद शिफ्ट दिया गया है और आपका टाइमिंग जो है किस वक्त यानी टाइमिंग जो है कब से कब होगा ये मेंशन किया गया है। इसके अलावा जो कहाँ पे आपका टाइपिंग टेस्ट होगा वो सेंटर दिया गया है। उस सेंटर के पहुँचने के लिए जो है आपका एग्जैक्ट लोकेशन आप देख पा रहे होंगे, फुल एड्रेस दिया गया है। तो इस आधार पे आप जो है अपना टाइपिंग सेंटर का जो है एड्रेस फाइंड आउट कर सकते हैं और वहाँ पे सिटी नेम भी मेंशन कर दिया गया है। तो अपने अपने रोल नंबर यहाँ पे फाइंड आउट कर लेंगे और उसके आधार पे चेक करेंगे। अपने रोल नंबर के सामने देखेंगे किस तारीख को आपका जो है टाइपिंग टेस्ट होगा, कौन शिफ्ट में होगा और किस टाइमिंग में होगा, किस सेंटर पे होगा। ये सारा डिटेल जो अपने आधार से चेक कर लेंगे और उसी के आधार पे जो है अपना टाइपिंग टेस्ट में अपीयर होंगे। और यहाँ पे एक और बड़ी बात मेंशन किया गया है कि अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अद्यतन सूचना हेतु आयोग की वेबसाइट www.bssc.bis.nic.in का सतत अवलोकन करते रहेंगे। मतलब कि इस बीएसएससी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर चेक करते रहेंगे कोई इसका अपडेट तो नहीं आया है।
तो इस आधार पर जो दोस्तों आप लोग के लिए खुशखबरी है कि टाइपिंग टेस्ट का अल्टीमेटली काफ़ी मुश्किल के बाद जो है टाइपिंग टेस्ट का यानी डेट दिया गया है यानी कि एसएससी के द्वारा। तो बिल्कुल जो है आप लगातार अब जो है टाइपिंग प्रैक्टिस करते रहे, बहुत कम समय बचा हुआ है दोस्तों। आप लोग जो है टाइपिंग टेस्ट में शामिल होइए, हमारी तरफ से जो है ढेर सारे शुभकामनाएं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग जो है टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करें। तो ये था एक अपडेट और मिलता हूं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।